मध्य प्रदेश और राजस्थान समेत कई राज्यों में कोल्ड ड्रिप कफ सिरप का कहर जारी है। सिरप ने अब तक 21 बच्चों की जान ले ली। मध्य प्रदेश में अब तक 17 लोगों की जान जा चुकी है। उसी के बाद मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश तक सरकार एक्शन में है। जगह जगह मेडिकल स्टोर पर छापेमारी की जा रही है। मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया। जनहित याचिका में लापरवाह अधिकारियों के खिलाफ केस दर्ज कराने की मांग भी की गई है। लगातार मासूमों की मौत के बाद अब सरकारें भी एक्शन में आ गई हैं। एमपी, राजस्थान, दिल्ली, यूपी, पंजाब और केरल ने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप को बैन कर दिया है। इस बीच एमपी के बाजारों में बिक रहे 2 कफ सिरप की जांच रिपोर्ट में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। गुजरात में बने रिलाइफ सिरप और रेस्पी फ्रेश टीआर सिरप में डायथिलीन ग्लाइकोल की मात्रा तय सीमा से अधिक पाई गई है। इस खतरनाक केमिकल की ज्यादा मात्रा इंसानों के लिए जहरीली और घातक साबित हो सकती है, जिसके बाद सीएम मोहन यादव ने ड्रग्स कंट्रोलर को हटा दिया। साथ ही जांच के लिए एसआईटी का गठन भी किया है। वही विपक्ष इस मामले को राजनीतिक रंग देने में लगा है। मध्य प्रदेश के कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी बैतूल में कफ सिरप की शिकार बच्ची के परिजनों से मिलने पहुंचे और सरकार से 1 करोड़ की मुआवजा राशि की मांग की। वहीं पीड़ित परिवार भी न्याय की गुहार लगा रहा है। बच्चों की लगातार मौत के बाद 4 कफ सिरप पर बैन लगा दिया गया। इनमें कोल्ड ड्रिंक है, इसमें नेक्स्ट्रो डीएक्स है, इसमें रिलाइफ है और इसमें रेस्पिरी फ्रेश टीआर शामिल है। तो आप भी सचेत रहें और इन कफ सिरप के इस्तेमाल से खुद भी बचें और अपने घर में भी इस्तेमाल ना करें। लेकिन मध्य प्रदेश में 17 बच्चों की मौत के बाद सरकार एक्शन में है। छिंदवाड़ा से भोपाल तक मेडिकल स्टोर पर छापेमारी की गई। आप देखिए हमारे सहयोगी प्रमोद शर्मा की रिपोर्ट। देखिए, मध्य प्रदेश में हेल्थ सिस्टम अब एक्टिव हो गया। 14 बच्चों की मौत के बाद दुकान जाकर जो फूड एंड ड्रग इंस्पेक्टर की टीम है वो चेकिंग करती नजर आ रही है। नाम क्या है आपका? मेरा नाम धर्मेश बिगोनिया है। क्या आदेश है मुख्यमंत्री के? मुख्यमंत्री महोदय के बहुत सख्त निर्देश हैं। दवाएं ऐसी जिनमें भी संभावना भी है। ये तो बहुत सारा जखीरा पड़ा नजर आ रहा है। देखिए ये 4 से 5 सदस्य क्या है हाथ में आपके? मानक स्तर का तो नहीं है, पर उसी अमानक स्तर की जो घोषित हुई है दवाई, उसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है उसी के बनाए हुए दूसरे कंपनी का नाम क्या बताइए? कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम क्या है? ये बैन है, प्रतिबंधित हो गई है? नहीं, प्रतिबंधित नहीं हुई है। ये अमानक स्तर की घोषित होना पाई गई है। अमानक दवा जो कंपनी यहाँ पर डिफॉल्टर हो गई है। नहीं, डिफॉल्टर नहीं हुई है। एक्चुअली इसका एक दवाई उसकी अमानक स्तर की घोषित हुई है। दूसरा बैच यहाँ अवेलेबल है, जिसका हम लोग फिर से सैंपलिंग कर रहे हैं। उसको जांच के लिए भेजा जाएगा। ये सिर्फ एक दुकान पे चेकिंग कर रहे हैं क्या? अलग-अलग दुकान जाएंगे? अभी हम बाकी सब जितने भी आसपास मेडिकल्स हैं सब जगह जाएंगे, थोड़ा करके सब जगह देखेंगे स्टॉक क्या अवेलेबल है। प्राइमरी चेकिंग में क्या मिला है? चेकिंग में अभी सिर्फ हमको उस कंपनी का माल मिला है जिसका स्मार्ट वे का, जिसका की NSQ डिक्लेयर हुआ है। उसके अदर प्रोडक्ट दूसरे बैच नंबर के अवेलेबल है, उसको हम सैंपलिंग कर रहे हैं। इस जहरीले कफ सिरप से 21 बच्चों की मौत के बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भी सख्त है। आयोग ने मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश को नोटिस भेजकर जवाब मांगा और नकली दवाओं की बिक्री पर बैन लगाने का आदेश दिया। तो सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है, जिसमें जिम्मेदार अधिकारियों पर एक्शन की मांग और इसी के लिए एक्शन के लिए एक एक्सपर्ट कमेटी बनाने की सिफारिशें की गई। अब आपको बताता हूं कि बच्चों को जहरीले कफ सिरप से आप कैसे बचा सकते हैं। इसके लिए क्या क्या एहतियात है। पहला, खुद डॉक्टर मत बने। बिना डॉक्टर को दिखाए हुए बच्चों को आप कोई दवाई ना दें। जो शहर झोला छाप डॉक्टर आजकल होते हैं, खासतौर पर छोटे शहरों में, गांव में, उनसे इलाज बिल्कुल ना करवाएं। सिर्फ बाल रोग विशेषज्ञ यानी पीडियाट्रिशियन से ही बच्चों को दिखाएं और उन्हीं से दवा दिलवाएं। आमतौर पर मौसम बदलता है तो सर्दी खांसी होती है, लेकिन जैसी ही सर्दी खांसी हो तो आज की तारीख में तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाएं, सारे लक्षण बताएं और ज्यादा से ज्यादा बच्चों को आप पानी जरूर पिलाएं। मौसम बदलता है, ठंडी चीजों से बच्चों को बचा कर रखें तो शायद बच्चों को सुरक्षित और स्वस्थ दोनों आंख रख पाए।